हेलो। आज बात करेंगे नकल क्रैकिंग की। ये नकल क्रैकिंग क्या होता है? आप लोगों ने अक्सर लोगों को अपनी उंगलियों से, अपनी गर्दन से, अपनी रीढ़ की हड्डी से, है ना, साउंड्स उठाते हुए जो है वो देखा होगा, जिन्हें हम लोग पटाखे निकालना, है ना, या कड़ाके निकालना भी कहते हैं। तो इसी चीज को जो है वो नकल क्रैकिंग का नाम जो है वो दिया गया है। अब पहला सवाल ये पैदा होता है कि आखिर हमारे इन जोड़ों में से ये आवाज आती कैसे है। इस चीज को समझाने के लिए टाइम टाइम पर अलग अलग साइंटिस्टों ने अलग अलग थ्योरियां दी। ढेर सारी थ्योरियां जो हैं वो इस बात पर आप सर्च करेंगे तो आपको मिल जाएंगी कि आखिर ये साउंड किस तरह से जो है वो पैदा होती है। लेकिन जो सबसे ज्यादा माने जाने वाली थ्योरी है वो ये है कि हमारे जो जोड़ होते हैं जिनसे साउंड आती है, इनको साइनोवियल ज्वाइंट्स कहा जाता है। और ये साइनोवियल ज्वाइंट की जो बनावट होती है वो कुछ ऐसी होती है कि दो हड्डियों के बीच में एक छोटा सा गैप होता है जिसे साइनोवियल कैविटी कहा जाता है। और उस साइनोवियल कैविटी में एक फ्लूइड भरा होता है जिसे साइनोवियल फ्लूइड कहा जाता है। उस साइनोवियल फ्लूइड में कुछ गैसेस जो हैं वो मिक्स्ड होती हैं। और जब भी हम अपने ज्वाइंट को पटाखे निकालने के लिए, कड़ाके निकालने के लिए स्ट्रेच करते हैं तो उसकी वजह से क्या होता है, हड्डियां एक दूसरे से दूर हो जाती हैं और बीच की जो जगह होती है वो फैलती है। इस जगह के फैलने की वजह से इस साइनोवियल फ्लूइड में कुछ बबल्स पैदा हो जाते हैं, कुछ बबल्स बन जाते हैं गैसेस के, और बाद में वो बबल्स फटने लगते हैं। इन बबल्स के बनने और फटने की वजह से ही ये क्रैकिंग साउंड जो है वो आती है। ऐसा सबसे ज्यादा जो मानी जाने वाली थ्योरी है उसके मुताबिक इस तरह से ये क्रैकिंग साउंड जो है हमारे ज्वाइंट्स में से आती है। अब दूसरा सवाल ये पैदा होता है कि क्या हम अगर अपनी उंगलियों से इस तरह के कड़ाके बार बार निकालते रहें तो क्या इससे हमारी हड्डियों में, जोड़ों में कोई प्रॉब्लम आ जाएगी, कोई समस्या आ जाएगी आगे जाकर? तो ऐसा माना जाता है कि नॉर्मल धीरे से कड़ाका उठाने की वजह से कोई बड़ा इशू जो है हमारे ज्वाइंट्स में नहीं आता। इसके लिए एक डॉक्टर जिसका नाम डोनाल्ड अंगर था, वो तकरीबन 50 साल तक अपने एक हाथ से दिन में 2 बार क्रैक करता रहा, कड़ाके निकालता रहा, और दूसरे हाथ से उसने इस किस्म का जो कड़ाका जो है वो 50 साल तक नहीं निकाला। एंड 50 साल के बाद जब उसने देखा अपने दोनों हाथों का एक्सरे उठाकर, तो दोनों हाथों के ज्वाइंट्स जो थे वो सेम थे, किसी में कोई प्रॉब्लम नहीं हुई थी। तो एक मसला उसने जो है उस वक्त सॉल्व कर दिया कि इन क्रैकिंग साउंड से या ये कड़ाके निकालने से कोई ज़्यादा बड़ा नुकसान जो है हमारे ज्वाइंट्स को नहीं होता, बशर्ते कि कड़ाका निकालने के लिए हम इतना जोर ज्वाइंट पर न डाल दें कि उसकी वजह से ज्वाइंट को जो है वो काफ़ी ज़्यादा नुकसान हो जाए। तो इस ही काम के लिए डोनाल्ड अंगर नाम के साइंटिस्ट को जो है वो नोबेल प्राइज भी जो है वो दिया गया था।